हेलो गाइस, तो स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज हम बात करते हैं सोलवेट कॉर्ड टैबलेट के बारे में। सबसे पहले इसके कंटेंट के बारे में जान लेते हैं। इसके अंदर पैरासीटामोल 500 mg और फिनाइलेफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg और क्लोरफेनिरामाइन मेलेट 2 mg है। इसका इस्तेमाल बुखार के साथ आने वाली सामान्य सर्दी और खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। ये बुखार, खांसी, नाक में जकड़न और गले और नलियों में एलर्जिक रिएक्शन जैसे लक्षणों में राहत दिलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो गाइस, दवाओं संबंधी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।